दोस्तों, जिन भाइयों के गले में खांसी, जुकाम और खराश हमेशा चलती रहती है, मिटने का नाम ही नहीं ले पाती है, तो आज मैं आपको एक छोटा-सा नुस्खा बता रहा हूँ। भैया आप आज ही बना कर के ले लेना और हमेशा-हमेशा के लिए खांसी, जुकाम, खराश से छुटकारा मिल जाएगा। आपको क्या करना है भैया, एक प्याज लेना है और प्याज को छीलना है। छीलने के पश्चात उसको तवे पर डाल कर के और उसको भैया सेंकना है, अच्छी तरह से भूनना है उसको तवे पर डाल कर के, यानी गैस पर रख कर के भून लो। भूनने के पश्चात उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना और उसको कूट-पीस करके आपको 2 चम्मच शहद में मिला कर के चाट लो भैया, खा लो उसको। और भैया ये आपको 5 दिन तक करना है। 5 दिन के पश्चात देखोगे आपके गले की खराश समाप्त हो जाएगी और आप कहोगे कि वैद्य जी कमाल हो गया, इसको खाते ही हमारे तो खाँसी, जुकाम, खराश समाप्त हो गई है।